हेलो फ्रेंड। जैसे कि देख पा रहे हैं आज मेरे पास एक डिस्क का इशू आया है। ये जो डिस्क का कैलिपर यहाँ पे आपको दिख पा रहा होगा, इसमें रीज़न ये है कि कभी डिस्क का ब्रेक काम करता है, कभी लॉक पड़ जाता है, या फिर बाय द वे जब भी अभी बारिश का टाइम है तो क्या होता है, कभी ब्रेक काम करता है, कभी स्लिपिंग आ जाता है। तो इसको जो कंप्लीट हम यहाँ से डिस्क कैलिपर जो इसका रिमूव करेंगे और आपको हम प्रॉपर तरीके से बताएंगे इसके अंदर पिस्टन में कितने रिंग होते हैं। एक होता है सिलेंडर पिस्टन का रिंग, और इस जो डिस्क का कैलिपर में भी डबल पिस्टन होते हैं, उसके अंदर भी ओरिंग बने होते हैं। वो अगर आपका ख़राब हो जाए या फिर उसमें डस्ट हो जाए, जब आपका डिस्क का ब्रेक प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेगा या फिर समझिए लॉक पड़ जाएगा, व्हील घूमेगा नहीं, और इसका जाम होने के बहुत दो तीन चांसेस है। एक तो आपका प्लेट जो हीटअप होने के कारण फट सकता है, दूसरा रीज़न है आपके गाड़ी का माइलेज नहीं देगा, तीसरा कि आपका ब्रेक प्रॉपर तरीके से काम नहीं करेगा, और अगर आपका व्हील जाम हो तो जिससे आपका इंजन एकदम 100% हीटिंग होना ज़रूरी है। क्योंकि अगर प्रॉपर तरीके से आपका अगर व्हील मूव ना हो, अगर आसानी से ना घूमे, तो आपका इंजन के ऊपर ज़्यादा ओवरलोड पड़ता है, जिससे आपका इंजन हीटिंग होगा। तो आज ये जो टॉपिक है डिस्क का कैलिपर के ऊपर है, कंप्लीट हम डिस्क कैलिपर रिमूव करेंगे। इसको रिमूव करने के लिए एक यहाँ पे जो ऑयल का पाइप है 12 mm का बोल्ट, इसको रिमूव करना पड़ेगा, और दो यहाँ पे 12 mm का बोल्ट है, इसको रिमूव करके कंप्लीट हम डिस्क का कैलिपर को बाहर लेते हैं। फिर अब आपको हम दिखाएंगे कंप्लीट इसको खोलने के बाद इसके कितने ओरिंग होते हैं और इसको कैसे सही करना है। तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, और इसी तरह मैकेनिकल वीडियो या कोई भी बैक डिटेल वीडियो के लिए वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। और वीडियो अगर अच्छी लगे, इसी तरह से आपको और भी ज़्यादा वीडियो चाहिए, तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो चलिए फट से इसको खोलते हैं, फिर आपको हम बताते हैं आगे का प्रोसेस। तो फ्रेंड आपको दिख पा रहा होगा, इसका मैंने डिस्क का कैलिपर कंप्लीट बाहर ले लिया, इसको रिमूव कर लिया, और इसमें देख पा रहे हैं कितना ज़्यादा डस्ट है। और सबसे इंपॉर्टेंट आपको बता दें, इसके जो डिस्क के पैड हैं यहाँ पे दिख पा रहे हैं, इसके कितने कंडीशन बेड हो चुके हैं, ये कंप्लीट घिस चुका है। तो इसको आप टाइम टू टाइम रिप्लेस करवाते रहिए। अगर आपका टाइम टू टाइम रिप्लेस नहीं होगा, जब आपका डिस्क का प्लेट वो ख़राब हो जाएगा। और इसमें देख पा रहे हैं कितना ज़्यादा डस्ट है। तो इसके जो दोनों पिस्टन को हम बाहर लेने वाले हैं, क्योंकि इसके अंदर भी डस्ट है। तो इसको बाहर लेने के बाद कंप्लीट क्लीन करेंगे, उसके बाद फिर आपको हम दिखाएंगे कैसे इसको फिटिंग करना है स्टेप बाय स्टेप। तो इसको बाहर लेने के लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा, एक नॉर्मल प्लास की मदद से इसको बैक प्रेस करेंगे, इस तरह से रिमूव करेंगे तो ये आसानी से बाहर हो जाएगा। इस तरह इसको खींच के दोनों को बाहर लेना है। अब इसको बाहर लेने के बाद इसके अंदर कितने ओरिंग होते हैं वो आपको फिटिंग के दौरान डिटेल बताएंगे उसके बारे में, कि कैसे इसको फिटिंग करना है। तो पिस्टन को बाहर लेने के बाद इसको कंप्लीट हम क्लीन करेंगे, फिर कैसे फिटिंग करना है उसके बारे में बताएंगे। ये भी बहुत ज़्यादा टाइट पड़ गया, क्योंकि बहुत दिनों से ये पड़ा हुआ था, जब कस्टमर को प्रॉब्लम फेस करना हुआ जब वो इसको लाए हैं। अब इसको कंप्लीट बाहर लेते हैं, फिर आगे का प्रोसेस बताते हैं। नॉर्मल है, इसको आप बैक प्रेस इधर से करते जाएंगे, ये बाहर निकल जाएगा। तो दोस्तों एक पिस्टन इसका बाहर ले चुके हैं, यहाँ पे देख पा रहा होगा, और इसके अंदर आपको दिख पा रहा हो कितना ज़्यादा डस्ट है। यहाँ पे शायद आपको कैमरे में दिख रहा हो, इसके अंदर बहुत ज़्यादा डस्ट है। अब नॉर्मली इसी पिस्टन को भी बाहर लेते हैं, फिर क्लीन करने के बाद आपको स्टेप बताएंगे कैसे फिटिंग करना है। सबसे इम्पोर्टेंट तो फिटिंग है, क्योंकि इसमें अगर एक जरा सा भी ईयर रहेगा, जब आपके प्रॉपर तरीके से डिस्क काम नहीं करेगा। इसको फाइनली पूरा ओपन करके क्लीन करते हैं, फिर फिटिंग के दौरान आपको डिटेल देंगे। तो फ्रेंड इसके दोनों पिस्टन को मैंने बाहर ले लिया, यहाँ पे देख पा रहे हैं इसके दोनों पिस्टन, और इसके अंदर डस्ट देख पा रहे हैं। इसमें दो रिंग इसमें होते हैं, दो ये इसमें। तो फिटिंग के दौरान आपको बताएंगे पतले रिंग ऊपर डालने हैं या फिर नीचे डालने हैं। तो कंप्लीट इसको क्लीन कर लेते हैं, फिर आगे का प्रोसेस आपको हम बताएंगे। तो फ्रेंड देख पा रहा होगा, फाइनली मैंने इसके डिस्क के कैलिपर को प्रॉपर तरीके से क्लीन कर लिया है। इसका ये न्यू पैड है, इसको हम यहाँ पे इंस्टॉल करने वाले हैं। तो इसके इधर से देख पा रहे हैं, इसके ओरिंग वगैरह मैंने सारे निकाल लिए हैं और इसको प्रॉपर तरीके से क्लीन कर लिया है। और ये इसके जो दो पिस्टन हैं, इसको प्रॉपर तरीके से इसका किस तरह से इंस्टॉल करना है उसके बारे में बताएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके जो पतले रिंग किस तरह से इंस्टॉल करना है ये देख पा रहे हैं। सबसे इम्पोर्टेंट है इसके अंदर की ओर क्लीन करना। एक ज़रा सा डस्ट नहीं है, मैंने इसको डीजल और केरोसिन से इसको कंप्लीट वॉश कर लिया है। अब इसमें इंस्टॉल करने के बाद फिर देखते हैं कि हमारा प्रॉब्लम जो है सॉल्व होता है या नहीं होता है। इसका जो डिस्क ब्रेक जाम हो जा रहा था। तो फाइनली सबसे पहले हमको जो है इसके जो मोटे वाले रिंग है इसको इंस्टॉल करना पड़ेगा अंदर की ओर। इस जगह पे थोड़ा एडजस्टेबल एरिया है, आपको शायद ना दिखे। आपको पहले बता दें कि दो रिंग इसके अंदर होते हैं, एक मोटे रिंग एक पतले रिंग। आपको दिखा देते हैं यहाँ पे, एक ऊपर के साइड पतली वाली रिंग जाएगा और अंदर के साइड मोटी वाली रिंग। तो कंप्लीट आपको दिखा देते हैं।
इसको आप फिटिंग करते वक्त ग्रीस वगैरह का यूज ना करें। नॉर्मल अगर आपको यूज करना हो तो इस तरह से .3 का ऑयल आता है, उसको आप यूज कर सकते हैं। तो उसको हम पिस्टन में यूज करेंगे, रबर में हमको यूज करने की एकदम ज़रूरी नहीं है। तो इसको इस तरह से थोड़ा थोड़ा पुश करते जाएंगे तो ये आसानी से अंदर की ओर बैठ जाएगा। आपको सिर्फ स्टेप बता दे रहे हैं, आप खुद से कर लीजिएगा क्योंकि एडजस्टेबल एरिया है, इसमें इस तरह से करते जाएंगे तो टाइम वेस्ट होगा। तो दोस्तों देख पा रहा होगा इसके नीचे वाले जो एक रिंग था इसको हम इंस्टॉल कर लिए। अब इधर का भी एक जो रिंग है नीचे वाला, इसको यहाँ पे पुश करेंगे तो ये भी बैठ जाएगा। 2 रिंग होते हैं दोनों पिस्टन में, एक मोटी रिंग होता है, एक पतले रिंग वाले रिंग होते हैं। तो फ्रेंड इसको बैठाने का सही तरीका है, आप इसके सरफेस पे एक जगह पे इसको एडजस्ट करें, बाकी चारों तरफ से इसको पुश करते जाएंगे तो ये बैठते जाएगा। एक जगह पे इसको सिर्फ डालना है, बाकी चारों तरफ से ये खुद से बैठ जाएगा। तो मैंने इसके जो 2 अंदर के बड़े वाले रिंग थे इसको इंस्टॉल कर दिए। अब इसके जो ऊपर के 2 पतले पतले रिंग हैं इसको भी नॉर्मल इंस्टॉल कर लें। ये भी इसी तरह से आसानी से बैठ जाएगा। देख पा रहे हैं, एक तरफ से इसको इंस्टॉल करते जाएंगे तो ये आसानी से चारों तरफ से बैठते जाएगा। तो दोस्तों फाइनली अब इसको भी एक ऊपर का रिंग यानी चारों रिंग इस तरह से स्टेप बाय स्टेप बैठा लेना है। फिर पिस्टन किस तरह से इंस्टॉल करना है उसके बारे में बताएंगे। एक जगह पे इसको सरफेस पे लेंगे फिर कम्प्लीटली ये बैठ जाएगा। तो फ्रेंड देख पा रहे हैं फाइनली इसके जो सारे ओ रिंग थे उसको मैंने इंस्टॉल कर लिया। अब इसके जो पिस्टन है, दोनों पिस्टन, इसको असेंबल करना पड़ेगा। तो इसको असेंबल करने से पहले इसमें थोड़ा सा हम ऑयलिंग करेंगे। इसके जो ब्रेक ऑयल होते हैं .3 के, उसको थोड़ा सा यूज करेंगे ताकि इसका फ्रीपना बना रहे। तो इसके सरफेस के ऊपर थोड़ा थोड़ा सा यूज करना है, हल्का, मतलब ज़्यादा भी डालने से कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों देख पा रहे हैं फाइनली इस पे हम इसके सरफेस पे ऑयल का यूज कर लिए हैं। अब इसको धीरे धीरे अंदर की ओर पुश करते जाएंगे तो ये आसानी से बैठ जाएगा। तो दोस्तों इसको पिस्टन को यहाँ पे असेंबल करने के बाद दोनों साइड से थोड़ा थोड़ा प्रेस करते जाएंगे। और आपको एक चीज़ बता दें कि दोनों पिस्टन को आपको एक साथ डालना पड़ेगा। अगर एक बाय एक डालिएगा तो फिर नहीं जाएगा। इसके बीच में ईयर सा बना होता है, तो इधर का भी हमें पिस्टन एक साथ डालना पड़ेगा। दोनों में मैंने ऑयलिंग कर लिया है, तो दोनों को एक साथ डालेंगे, एक बाय एक थोड़ा थोड़ा पुश करते जाएंगे तो ये आसानी से अंदर की ओर बैठ जाएगा। और इसके बीच में जो ईयर है उसके लिए भी एक बताएंगे आपको स्टेप कि किस तरह से इसका ईयर निकालना है। तो दोनों को इस तरह से थोड़ा थोड़ा पुश करते जाएंगे तो ये अंदर की ओर बैठ जाएगा। इसी तरह से थोड़ा थोड़ा इसको अंदर की ओर पुश करते जाना है। तो फ्रेंड देख पा रहे दोनों पिस्टन को हम साथ में प्रेस कर रहे हैं ताकि इसमें एक ज़रा सा भी ईयर ना हो। इसको थोड़ा सा पेचकस की मदद से या फिर प्लास की मदद से इसको अंदर की ओर पुश कर सकते हैं, क्योंकि इसके बीच में जो ईयर का डिस्टेंस बन जाता है। तो अब दोनों पिस्टन को एक साथ प्रेस करें थोड़ा थोड़ा। तो हम इसको ताकत लगा के प्रेस करते हैं जब तक वीडियो स्किप करते हैं। इसको प्लास की मदद से पकड़ के पुश करते जाएंगे। तो ये थोड़ा सा अंदर गया, अब इसको पुश करेंगे, ये देखते हैं। तो इसको हाथ से भी प्रेस कर सकते हैं, थोड़ा ताकत लगाना पड़ता है क्योंकि इसके बीच ईयर बना होता है। देख पा रहे हैं ये अंदर आराम से चला जा रहा है। अब इसको भी थोड़ा सा प्रेस कर लेते हैं। तो इस तरह से दोनों पिस्टन को हम देख पा रहे हैं अंदर की ओर प्रेस कर दिए। अब इसके आगे की ओर स्टेप की ओर बढ़ते हैं। अब इसका जो तो दोस्तों अब इसके जो ईयर के जो इधर एक नट होता है 10 नंबर का, इसको टाइट करेंगे। इससे होता है हमारा ये कि जब हमारी गाड़ी का जो डिस्क का मास्टर सिलेंडर से लेकर जो डिस्क के कैलिपर में जो वायर होता है पाइप लाइन, उसमें अगर ईयर भरा हो तो इससे आप निकाल सकते हैं। ये 10 नंबर का एक नट बना होता है, तो इसको हम यहाँ से टाइट कर लेंगे। अभी इसको हल्के हाथ से टाइट देते हैं क्योंकि हो सकता है हमको ईयर निकालने के लिए इसको खोलना पड़े। अब इसके ऊपर एक कैप होता है, क्योंकि मैंने जो इसका पिस्टन असेंबल कर दिया और इसके रिंग डाल दिए तो हो सकता है इधर से डस्ट वगैरह ना चला जाए, इसलिए इस पर एक रबर आता है इस तरह से। यहाँ पे इसको असेंबल कर देंगे। अब इससे ये होगा कि हमारा इधर से डस्ट वगैरह कुछ नहीं जाएगा। अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं। इसके जो जो हमारा इस शॉकर अब्जॉर्बर में ये रोड टाइट होता है, इसको किस तरह से असेंबल करना उसके बारे में आपको हम बताते हैं। इसको टाइट करने के लिए यहाँ पे एक 12 mm का नट बना हुआ है, इसको यहाँ पे टाइट कर दें। इसको टाइट करने से पहले एक वॉशर आता है, यहाँ पे वॉशर है, वॉशर डालना ना भूलें हम। इस जगह पे एक वॉशर को यहाँ पे इस तरह से टाइट कर देंगे। तो दोस्तों इसमें मैंने वॉशर डाल के ले लिए, वॉशर नहीं भूलना है।
यहाँ पे वॉशर डाल के अब इसको जो 12 mm के एक नट के जो इसके रिंच है इससे टाइट कर लेते हैं। इसको फुल टाइट दें। ये हमारा टाइट हो गया। अब उसके बाद एक कट लॉक सा बना होता है, इसको ऊपर में यहाँ पे असेंबल करना है। इस जगह पे ये परफेक्ट बैठ जाएगा। ये बैठ गया। अब इसके ऊपर भी एक 13 नंबर का नट होता है, इसको यहाँ पे असेंबल कर देना है। इस जगह पे ये टाइट हो जाएगा। यहाँ पे इसको ज़ोर से थोड़ा टाइट कर दें तो ये हमारा दोनों टाइट हो गया। अब इसमें थोड़ा थोड़ा सा हम ग्रीस यूज करेंगे और इस तरह से यहाँ पे असेंबल हो जाएगा डिस्क में हमारा। तो इसमें जो इसके दोनों रबर हैं इसमें थोड़ा थोड़ा सा ग्रीस हम यूज करते हैं। तो दोस्तों इसके जो वाइब्रेशन ना होने के लिए 2 रबर होते हैं, तो इसको भी इंस्टॉल करना ना भूलें। इसको अगर आप भूल जाइएगा तो बिना फिटिंग किए, अगर बिना रबर फिटिंग किए इंस्टॉल कर दीजिएगा तो क्या होगा कि आपका डिस्क से बहुत ज़्यादा नॉइस आएगी। और बहुत से भाई का इस तरह से प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है कि रबर गिर जाते हैं और बहुत ज़्यादा इसमें से साउंड आता है। तो इसको थोड़ा सा, ये देखिए रबर फैल गया है, इसको बैठाने में थोड़ा सा दिक्कत होगा। ये देख पा रहे हैं परफेक्ट बैठ गया। अब ये जो बड़ा वाला रबर है ये हमारा नीचे की ओर जाएगा, तो इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। थोड़ा सा इसको हम पुश करेंगे अंदर की ओर तो ये बैठ जाएगा। तो दोस्तों फाइनली इसमें मैंने ग्रीस का यूज कर लिया। अब इस रॉड को यहाँ पे असेंबल कर देना है इस जगह पे। ये आसानी से चला जाता है। इसके बीच में अगर ईयर हो जब ये थोड़ा टाइट जाएगा। ये देख पा रहे हैं यहाँ पे असेंबल हो गया। अब इसके जो मैंने नए डिस्क पैड लाए हैं ये आपको जेन्युइन 280 के बीच में आपको मिल जाएगा। इस तरह से देख पा रहे हैं 2 डिस्क पैड है। तो इसको कंप्लीट यहाँ पे इंस्टॉल कर लेते हैं और डायरेक्ट गाड़ी में फिटिंग करते हैं। तो गाड़ी में सिर्फ इसको फिटिंग करना है। यहाँ से जो इसका जो मास्टर सिलेंडर का इसका प्रोसेस था उसके बारे में आपको समझ में आ ही गया होगा और वीडियो तो अच्छी लगी ही होगी किस तरह से मास्टर सिलेंडर और डिस्क कैलिपर को असेंबल किया जाता है। तो वीडियो तो आपको अच्छी लगी होगी। तो इसी तरह से और भी बैक डिटेल वीडियो चाहिए तो नीचे वीडियो के नीचे कमेंट करें ताकि उसका वीडियो हम अपलोड कर सकें। और नेक्स्ट टाइम फिर भी इससे अच्छी वीडियो लाएंगे। उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।